हेलो फ्रेंड्स, वीडियो में आए बढ़ने से पहले प्लीज़ चैनल को लाइक करें, फॉलो करें और सब्सक्राइब करें। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ होम्योपैथी बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन जो कि एलर्जी में अगर आपको लगातार छींकें आया करती हैं नहाने के दौरान, तो ये बहुत ही अच्छा काम करती है, जिसका नाम है डल्का मारा। नहाने से आधे घंटे पहले डल्का मारा 200 पोटेंसी में सुबह के टाइम और हिस्टेमिनम नहाने के बाद सुबह शाम 2-2 बूंद 30 पोटेंसी में लेकर अगर आप कई सप्ताह तक आप इसका प्रयोग करेंगे तो आपकी एलर्जी की समस्या, छींक की समस्या पूरी तरह से ठीक होगी।